रवि को इंतजार करना बिल्कुल पसंद नहीं था, लेकिन उस रात उसके पास इंतजार करने के अलावा कोई रास्ता नहीं था। रात के 11:57 बज रहे थे जब वह लगभग खाली पड़े रेलवे स्टेशन पर पहुंचा। लाउडस्पीकर खामोश थे, चाय की दुकानों के शटर आधे गिरे हुए थे और पीली लाइटें ऐसे टिमटिमा रही थीं जैसे नींद से लड़ रही हों। उसकी ट्रेन 12:10 पर आने वाली थी। बस 13 मिनट, उसने खुद से कहा, और प्लेटफॉर्म नंबर 3 की ठंडी बेंच पर बैठ गया। वह 2 साल बाद घर लौट रहा था। रवि शहर में काम करता था जहां सपने महंगे होते हैं और समय उससे भी ज्यादा। 2 साल पहले वह अपने छोटे से शहर से एक वादा करके निकला था, सफल बनकर लौटने का, लेकिन जिंदगी की अपनी ही योजनाएं थीं। फेल हुए एग्जाम, नौकरी चली गई, किराया बाकी, सब कुछ ताश के पत्तों की तरह बिखर गया। अब वह सिर्फ एक बैग और ढेर सारी शर्म के साथ घर लौट रहा था। पापा क्या कहेंगे, उसने सोचा। पापा ने उसे शहर भेजने के लिए अपनी जमीन का एक टुकड़ा बेच दिया था। रवि ने आंखें बंद कर लीं, यादें तूफान की तरह आने लगीं। तू बस पढ़ाई कर बेटा, बाकी सब मैं देख लूंगा। पापा की आवाज उसके कानों में गूंज उठी। मैं आपको निराश कर दिया, उसने धीमे से कहा। अचानक प्लेटफॉर्म पर ठंडी हवा का झोंका आया। रवि ने आंखें खोलीं तो देखा बेंच के दूसरे छोर पर एक बूढ़े आदमी बैठे थे। अभी कुछ सेकंड पहले वहां कोई नहीं था। बूढ़े आदमी ने मुस्कुराकर पूछा, लेट नाइट ट्रेन? रवि ने सिर हिलाया। हाँ। घर जा रहे हो? रवि चौंक गया। जी। बूढ़ा आदमी हल्के से हंसा। इस समय यहां इंतजार करने वाला हर इंसान या तो भाग रहा होता है या घर जा रहा होता है।